नमस्कार साथियों, मैं गुरप्रीत सिंह आज एक थार पार्कर गाय का वीडियो लेके आए हैं जो बेचैन है, बार बार खांसी कर रही है, खाना पीना बंद कर रखा है, आंखों में पानी आ रहा है, नेज़ल डिस्चार्ज नहीं है, रेस्टलेस है और लैक्टेशन पीरियड में है। उसने दूध भी नहीं दिया। तो इसमें अपने एस्कल्टेशन किया इसका, तो ये साउंड आ रही है इसकी। जो ब्रोंकी है उसमें स्वेलिंग हो रखी है इसकी। वैसे क्लियर तो स्कैन द्वारा ही पता चलता है। तो अपने एस्कल्टेशन में आवाज़ सुनाई दे रही है ब्रोंकी की, और टेम्परेचर भी इसका 103.7 आ रहा है। तो ये डायग्नोसिस जो हुआ है एलर्जिक ब्रोंकाइटिस का हुआ है। तो इसमें अपने ट्रीटमेंट दिया है सेफ्टिफर 1 ग्राम, फ्लूनिक्सिन, मैग्लूमाइन और सेफ्टिकोट। दूसरे दिन का जो वीडियो है ये इसमें नॉर्मल है, खाना पीना कर रही है और खांसी भी नहीं आ रही, और एस्कल्टेशन करने में जो लंग्स की साउंड है वो भी नहीं सुनाई दे रही। धन्यवाद दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा।